Let's begin. Sixteenth sum, all of you draw. Sum number 16. Journalize the following transactions in the books of Mr. Mehta for August 2011. Mr. Mehta received 40,000 from his uncle as a gift and deposited the same into the State Bank of India account of the business. Mr. Mehta ji ko apne uncle se gift mila. Are we supposed to pass any entry for that? Priyal, can you tell me what will be the entry then? He is depositing it into business bank account. Sorry? Very good. It is bank account debit to capital. Why not cash to capital, guys? Money is deposited in the business bank. Mera drawing pata hai aapko? Mona Lisa wala. Okay, the owner, there is a bank and there is business. Agar owner business mein paisa lata hai, to kaun se do accounts hote hain? Cash and capital. Lekin owner agar bank mein paisa dalta hai, to kya do accounts honge? Bank and capital. Theek hai? Absolutely correct. Achha, gift milne ka koi entry hoga? Gift ek personal item. Apne ko usse koi lena dena? Nahi. Barabar hai? Dhyan ko samjha? So 1st August 2011, entry banega aapka bank account debit. You can also write State Bank of India. Bank account debit to capital account. Kitne ka laya wo? Amount is 40,000. 40,000 rupees being capital introduced in bank. Capital introduced in bank. The capital introduced in business into the bank account. Capital introduced in the business bank account. We are writing in the books of Mr. Mehta. So, upar likh dena hai, in the journal of Mr. Mehta. In the journal of Mr. Mehta. Theek hai? Second one. Purchase goods of 11,000 from Mohan. GST is 5%. Rushil, what do you think? Sorry? Pehle to GST karna padega na aapko calculate. Kitna hai? Goods ka value is 11,000. So 11,000 pe aap directly 5% karoge? हाँ, 2.5 क्या बनेगा? CGST. और 2.5 क्या बनेगा? अभी जब 2.5 का कैलकुलेशन आ जाए ना, तो बेटर क्या है? यू टेक 5%. आप 5% करो और उसका आधा कर दो, वही हो जाएगा. बराबर ना? 2.5 का कैलकुलेशन थोड़ा डिफिकल्ट है. तो 11,000 का 5% कितना होता है? 550. तो 550 का आधा कितना होता है? 275. You got it? So that way you can do. No need to do 2.5 unnecessarily. Thoda tedious calculation ban jayega aapka. Theek hai? To ye ho gaya 2.5. Aapka value ho jayega 11,550 rupees. Yes, Rushil. What should be the entry? Purchase account debit. Absolutely right. Input CGST account debit. Input SGST account debit to Mohan account. Absolutely correct. Purchase input CGST, input SGST to Mohan. Are we buying on cash or credit? Credit. All of you got that? So purchase input to Mohan. Achha, how much would you write in purchase? 11,000. Ekdam correct. How much would you write in input? 275. And how much in Mohan? 11,550. Being goods purchased from Mohan at
5% GST. Being goods purchased from Mohan at 5% GST. At 5% GST, this is happening on 22nd August. Okay. All of you got this? Input. हमने last lecture भी किया था. Whenever you buy, you debit input because it's your asset. And whenever you sell, you credit output because that's your liability. Okay. Purchase expense बढ़ा दो debit. Input asset बढ़ा दो debit. And Mohan, who is Mohan for us? Liability. He's a creditor. So liability बढ़ी तो credit. बराबर ना? बढ़े आगे. Next one. Sold goods on credit to Sohan for 15,000 at GST. 5% here. Would you like to answer this? पहले तो GST बताओ कैसे करना है. आपका सेल वैल्यू कितना है? 15,000 है. 15,000 पे क्या करोगे आप? CGST 2.5, SGST 2.5 बराबर है. कितना आता है 15,000 पे? 2.5 मत करो, पहले क्या करो 5% पे. कितना होता है 5%? 750. 75 750 रुपीज का हाफ कर लो ना, 375 तो कितना होता है ये 15750. Yes, tell me the entry here. Sohan account debit, absolutely right. To sales account, income badha, yes. Yes, to output CGST account, to output SGST account. Ekdam correct. Sohan account debit. To sales, to output. Who is Sohan? Debtor. Debtor matlab? Asset. Asset badha to debit. Or sales kya hai? Income. Income badhi to credit. And output kya hai? Liability. Liability badhi to credit. Barabar hai? Sohan mein kitna likhoge aap? 15,750. Sohan se lena hai 15,750. इसमें से इनकम कितना है हमारा? व्हाट इज अवर इनकम? बिजनेस इनकम, सेल्स इनकम, ओनली 15,000. समझ रहा है? मेक बिजनेस इनकम इज ओनली 15,000. इज जीएसटी अवर एक्सपेंस? इज जीएसटी अवर इनकम? नो, नाइदर अवर एक्सपेंस नॉर अवर इनकम. ओके, उसका अपने प्रॉफिट लॉस के साथ कोई लेना देना नहीं है. वो तो बहती गंगा है. मैं कस्टमर से कलेक्ट करना है और गवर्नमेंट को देना है. हमारा उसमें कोई लेना देना नहीं है. बींग गुड्स सोल्ड टू सोहन, ओके, एट 5% जीएसटी. बींग गुड्स सोल्ड टू सोहन एट 5% जीएसटी. घर वालों को समझ रहा है ये? एनी डाउट एनीवन? प्लीज आस्क. ऑल ऑफ यू गेटिंग दिस? हेलो मेलोनी. Yes, sir. Keep the video on. Jill, Krish, Priyansh, Meghal, Daksh, Rumel, Josh. Come on. Next one. Goods of 400 being defective, returned by Sachin. Ab practically kya hota hai, main aapko wo bhi bata deta hu. Practically, ये कौन सा रिटर्न है? सेल्स रिटर्न. बराबर है? तो सचिन को बेचते वक्त जो जीएसटी होगा ना, तो सेल्स रिटर्न के वक्त, क्योंकि उसने गुड्स वापस कर दिए, तो भी क्या जीएसटी लगा के रखोगे? अब फॉर एग्जाम्पल, आपने ये गुड्स सोहन को सेल किया, कितने के? 15,000 एट सो एंड सो जीएसटी. अब सोहन ने 5,000 के गुड्स वापस कर दिए, सोहन ने 5,000 के गुड्स वापस कर दिए, तो जीएसटी क्या होना चाहिए उन गुड्स पे जो रिटर्न हो चुके? नहीं होगा, मतलब रिवर्स करना पड़ेगा. क्या करना पड़ेगा? रिवर्स करना पड़ेगा. रिवर्स मतलब क्या होता है? आपका सेल्स रिटर्न का नॉर्मल जर्नल एंट्री क्या होता है? डू यू नो दैट? व्हाट इज द जर्नल एंट्री फॉर सेल्स रिटर्न? सेल्स रिटर्न टू सचिन, डेटर अकाउंट. बराबर है? सेल्स रिटर्न टू सचिन. अगर सोहन ने रिटर्न किया होता तो सेल्स रिटर्न टू सोहन.
सेल्स रिटर्न इज एक्सपेंस लाइक एन एक्सपेंस, एक्सपेंस बढ़ा तो डेबिट, एंड सोहन अपना डेटर था ना वो घट गया, एसेट घटा तो क्रेडिट। तो आपका प्रैक्टिकली क्या एंट्री होता है ये लिखना मत, प्रैक्टिकली कुछ ऐसे एंट्री होगी, अगर सोहन ने आपको रिटर्न किया ना तो आपकी एंट्री ऐसे बनेगी, सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट आउटपुट सीजीएसटी डेबिट आउटपुट एसजीएसटी डेबिट टू सोहन। अगर उसने समझो 5000 का रिटर्न किया तो उसपे आपका 2.5 रिवर्स हो जाएगा जीएसटी, कितना मतलब 5% होता है 250, 125, 125 और 5 to 5। ऐसा होता है प्रैक्टिकली, जब भी माल रिटर्न हो जाता है ना तो उसपे जीएसटी भी क्या हो जाता है, नलिफाई हो जाता है, कैंसिल हो जाता है। तो बेचते वक्त आपने आउटपुट क्रेडिट किया था तो सेल्स रिटर्न के वक्त आउटपुट डेबिट हो जाएगा, परचेस के वक्त आपने इनपुट को डेबिट किया था, परचेस के वक्त आप डेबिटेड इनपुट जीएसटी राइट। अगर आप परचेज रिटर्न करोगे ना, परचेज रिटर्न मतलब वो नेगेटिव परचेज है, परचेज वापस कर रहे हो तो क्या उसपे जीएसटी पे किया हुआ रखोगे आप, उसपे भी क्या करोगे रिवर्स कर दो। तो परचेज रिटर्न के वक्त क्या एंट्री बनेगी आपकी, वैसे प्रैक्टिकली नॉर्मल एंट्री क्या होती है परचेज रिटर्न की, क्रेडिट और डू परचेज अकाउंट टू क्रेडिट और डू परचेज रिटर्न होती है विद जीएसटी, क्या होती है क्रेडिटर टू परचेज रिटर्न टू इनपुट टू इनपुट। परचेज के वक्त आपने इनपुट डेबिट किया ना तो परचेज रिटर्न के वक्त इनपुट जीएसटी को क्रेडिट कर नलिफाई कर देने का, कैंसिल कर देने का। समझ में आया लॉजिक सर? सिंपल एग्जांपल, आपने 10,000 का माल खरीदा, 10,000 का माल, 11,000 का माल खरीदा और पूरा का पूरा वापस कर दिया, पूरा डिफेक्टिव निकला था, आपने पूरा का पूरा वापस कर दिया, तो क्या जीएसटी पे करके रखोगे गवर्नमेंट को? क्या बोलोगे गवर्नमेंट को, यार मैंने तो माल वापस कर लिया, मैं काय को जीएसटी पे करूं उस पर, वो माल मैंने खरीदा नहीं है। तो आपने जो परचेज की एंट्री की है ना उसकी पूरी उल्टी हो जाएगी परचेज रिटर्न की एंट्री, क्या हो जाएगी, मोहन टू परचेज रिटर्न टू इनपुट टू इनपुट। वापस जीएसटी लगेगा, वापस परचेज इनपुट इनपुट टू सोहन, ओके। बट राइट नाउ वी डोंट नो, डिफेक्टिव तो रिटर्न करना है, आया तब आया, आया वापस तब वापस परचेज इनपुट इनपुट टू सोहन, रिप्लेस करके दिया तब, बराबर। तो बात का मतलब यह है कि जब भी रिटर्न्स होते हैं तब जीएसटी रिवर्स होता है, जीएसटी रिवर्स होता है। परचेज के वक्त इनपुट जीएसटी आपने डेबिट किया है तो परचेज रिटर्न के वक्त इनपुट जीएसटी क्रेडिट होता है, सेल के वक्त आउटपुट जीएसटी क्रेडिट हुआ है तो सेल्स रिटर्न के वक्त आउटपुट जीएसटी डेबिट होता है, लेकिन आपको यह सिलेबस में डाला हुआ नहीं। आपको रिटर्न्स के वक्त कोई जीएसटी देगा भी नहीं और आपको कैलकुलेट भी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मैंने आपको प्रैक्टिकल चीज बताई है, ऐसे होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कौन रिटर्न कर रहा है, कहीं दिया है जीएसटी सचिन का, आपको सचिन का नहीं दिया तो वो देंगे भी नहीं, एग्जाम्पल सी वैसे बना के देंगे आपको, लेकिन प्रैक्टिकली सचिन को बेचते वक्त अगर कुछ जीएसटी लगा होगा ना आउटपुट, सचिन को सेल करते वक्त कुछ आउटपुट जीएसटी अगर होता तो सेल्स रिटर्न के वक्त वो आउटपुट जीएसटी क्या हो जाता, डेबिट हो जाता। सेल्स के वक्त हमने क्या किया था, आउटपुट जीएसटी क्रेडिट किया था, तो सेल्स रिटर्न के वक्त आउटपुट क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा, ओके। प्रैक्टिकली ऐसा होता है, आपको अभी थियोरी में रिटर्न पे कोई जीएसटी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे सीधा साधा रिटर्न का एंट्री मारने का अपने को, सचिन ने रिटर्न किया मतलब कौन सा रिटर्न हुआ, सेल्स रिटर्न। सो क्या होगा एंट्री, व्हाट आर द टू अकाउंट्स, सेल्स रिटर्न एंड सचिन। What is sales return? Expense. Sales is income, sales return is expense. And sales return क्या होगा फिर? Debit होगा. Debit all expense, expense बढ़ा तो debit. And Sachin? Credit the giver या फिर debtor कम हो गया तो credit. Right? तो क्या होती है आपकी sales returns की entry? Simple journal entry of sales returns. What will be the journal entry for sales return? Sales returns account debit. To what? Sachin's account. बराबर है? Sales return account debit to Sachin's account. I think amount is 400 rupees and date is 8th of August. Okay, being goods returned by Sachin. Being goods returned by Sachin.
रिटर्न्स पे कोई जीएसटी नहीं है. पोदार समटाइम्स डज दिस रिटर्न्स का जीएसटी. तो मैं आगे इंडिविजुअल कॉलेजेस जैसे आपको अलॉट हो जाएंगे उसके प्रॉब्लम्स हम लोग सॉल्व करेंगे शीट वगैरह, तब वापस डिटेल में एग्जांपल्स लेंगे इनके. ओके, आउटपुट जीएसटी वगैरह के बड़े आगे. पोदार तो आईजीएसटी भी करवा देता है, आईजीएसटी भी करवा देता है, रिटर्न पे जीएसटी भी करवा देता है. काफी डिफिकल्ट लेवल सेट किया था, इतना फाड़ू पेपर था जब पहले साल जीएसटी डाला था. आउट ऑफ 100 स्टूडेंट्स नहीं नहीं तो 70 स्टूडेंट्स फेल्ड इन अकाउंट, एंड हाईएस्ट 50 मार्क में से हाईएस्ट वाज 45 वाज विद अस 45 तत्वेश दोषी करके था, स्कोर 45. इनफैक्ट फोर पीपल स्कोर 40 प्लस, वो बहुत अच्छा स्कोर था आउट ऑफ 50 इन पोदार. सब ट्रांजैक्शन में भर भर के जीएसटी. मैं वो पेपर भी सॉल्व करवाऊंगा आपको जब हम सेमिस्टर्स वगैरह के पेपर सॉल्व करेंगे. विल बी सॉल्विंग द पास्ट पेपर्स ऑफ एनएम पोदार एंड ऑल, तब आप लोग भी रेडी हो जाओगे उसके लिए. सो डोंट वरी, माय टेस्ट्स आर मोर डिफिकल्ट देन दैट. ओके, कॉलेज से इतना एक्सपेक्टेड नहीं था, सडन सरप्राइज था, बहुत डिफिकल्ट सेट किया था पोदार. दैट वॉज 2 years बैक, लास्ट ईयर तो हुआ ही नहीं, सब ऑनलाइन था. Come ahead, next one. Remitted cash to Mohan 11600 and received discount via NEFT. Mohan kaun hai? Mohan is our creditor, right? Mohan is our creditor. Just make a correction. Ha, 11500 kar do. Mohan mein 11500 kar do. टेंथ वाले में क्वेश्चन में करेक्शन करना. रेमिटेड कैश 11500 नॉट 11600 11500. सर अमन जे तुम्हारो सब 28 चे समझन है एमा पण एज रीत की मिस्टेक छे. हाउ करू छू करू क्या आवसु त्यारे करू छू. आनु हमणा करी नाखो, 10th वाडा मा करी नाखो. रेमिटेड कैश टू मोहन and discount received via NEFT, it is 11500, okay? Not 11600. Yes, Soham, tell me the entry for this. Soham, na? Tanay, sorry. Main gadi gadi Soham bolta hoon. Bolo mere ko entry. Remitted cash 11500 and received discount via NEFT. Mohan ko paisa diya aur discount mila. Kya hoga entry? Yes, that's it. Allowed. Ek decide kar lo yaar. Pakka? Why receive? Kaisa mila? Paisa to diya hai. Haan, paisa to diya hai na NEFT. So discount mila kaisa? Discount bhi diya rahega na? So discount allowed na? Are kaisa receive? पैसा दिया ना, ऐसा पैसा भी मिला. व्हाट आर यू डूइंग इन द ट्रांजैक्शन? अरे पढ़, पैसा दे रहे हो कि ले रहे हो? दे रहे. हु इज मोहन? लायबिलिटी बढ़ रहा है कि कम हो रहा है? पैसा दोगे तो कम हो रहा है. लाइबिलिटी कम हुआ तो डेबिट. एंड पैसा कैसे दिया? एनईएफटी. तो बैंक एसेट बढ़ा कि घटा? घटा ना, बैंक से पैसा जा रहा है, एसेट घटा तो क्रेडिट. और डिस्काउंट रिसीव. क्यों रिसीव? क्योंकि हमने कम पैसा दिया. तो फायदा है कि नुकसान? डिस्काउंट रिसीव्ड इज इनकम, बराबर है? दैट्स व्हाई क्रेडिट. सो मोहन टू बैंक टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट. ओके, कितना आएगा मोहन में? 11550 देना था टू बैंक. कितना? 11500 टू डिस्काउंट रिसीव 50 बीइंग मोहन अकाउंट सेटल. बीइंग मोहन अकाउंट सेटल. दिस इज ऑन 10th. इज दिस क्लियर? मोहन अकाउंट सेटल. 14th, bought machinery from Kiran Scientific Company and paid
half the amount immediately. GST is 12%. Bought a machinery from Kiran Scientific Company for 20,000 and half the amount paid immediately by GST at GST 12%. Tell me the transaction is on cash or credit? You only. Half cash, half credit. Is that right? Half cash, half credit. अब जीएसटी किस पे लेना है? कैश पे, क्रेडिट पे कि दोनों पे? दोनों पे लेना है, बराबर है। सो पहले तो अपना वैल्यू ऑफ मशीन कितना है? 20,000 है। 20,000 पे पहले सीजीएसटी एसजीएसटी ऐड कर लो तो कितना आएगा आपका? 6% सीजीएसटी, 6% एसजीएसटी, कितना होता है ये? 1200 और 1200। सो टोटल कितना हो गया? 22,400, बराबर है। आउट ऑफ दिस 22,400 आर वी पेइंग द एंटायर अमाउंट? हाफ कैश एंड हाफ क्रेडिट, राइट? तो कितना होता है हाफ? 11,200 कैश एंड 11,200 क्रेडिट, इज दैट करेक्ट? 11,200 कैश, 11,200 इज क्रेडिट। कैन यू टेल मी द एंट्री? Machinery account debit, you bought an asset, machinery account debit, yes, yes, input, CGST account debit, input, SGST account debit, to cash account, very good, that's it, to bank. Kiran Scientific, why not bank? Check नहीं है। How are you buying the machine? Partly cash, partly credit. आधा cash, आधा credit. बराबर है? So two cash and two what? Kiran Scientific. Two cash and two Kiran Scientific Limited. Why Kiran Scientific? Because some part was on credit. अगर पूरा credit पे होता तो टू किरण साइंटिफिक, पूरा कैश पे होता तो टू कैश, आधा क्रेडिट है तो टू कैश टू किरण साइंटिफिक। आधा कैश गया, आधे के लिए किरण साइंटिफिक इज द क्रेडिटर। क्रेडिटर मतलब लाइबिलिटी, लाइबिलिटी बढ़ा तो क्रेडिट, बराबर है? इज दिस क्लियर? अमाउंट्स कैसे लिखोगे? मशीन में कितना? 20,000, यस एब्सोल्युटली राइट। हाउ मच इन इनपुट? इनपुट 1200, 1200. How much in cash? 11,200. And how much in Kiran Scientific? 11,200. Being machine purchased from Kiran Scientific at Nataka GST hai, 12% GST hai. At 12% GST, partly on cash, partly on credit, करो तो भी चलेगा, ना करो तो भी चलेगा, okay? Next one, this is on 14. Next one, देखो क्या दिया है? Paid for repairs on the above machinery 200 rupees. जैसे मशीन खरीदा और ताबड़तोब repairs करवाया, ताबड़तोब repairs करवाया, तो ये कौन सा repairs है? क्या ये रेगुलर रिपेयर्स है जो हर साल होता है? ये परचेस करते वक्त का किया हुआ रिपेयर, परचेस करते वक्त का किया हुआ रिपेयर, दिख रहा है आपको? मशीन खरीदा था आपने 14 को और तुरंत ताबड़तोब 18 को, दो चार दिन में आपने रिपेयर्स करवा दिया। जनरली नए एसेट को इतना जल्दी रिपेयर करवाने की जरूरत पड़ती नहीं है, तो इसका इंडिकेशन क्या है कि शायद ये थोड़ा कुछ सेकेंड हैंड टाइप होगा, शायद ये थोड़ा कुछ सेकेंड हैंड टाइप होगा, इसके लिए खरीदते वक्त रिपेयर करने की जरूरत पड़ी है। याद है हमने एक स्कैनर्स का एग्जांपल लिया था, परचेस के वक्त ही रिपेयर्स हो गए थे, तो परचेस के वक्त कोई खर्चा होता तो आपको क्या करना है? उसको ऐड टू द एसेट अकाउंट, ऐड टू द एसेट अकाउंट, ओके? हाँ, अगर ये रिपेयर्स नॉर्मली अलग से दिया होता, पेड फॉर रिपेयर, अबव मशीनरी ऐसा कुछ मेंशन नहीं किया होता, खाली सिंपली दिया होता पेड फॉर रिपेयर, तो फिर मशीन में ऐड करने की जरूरत नहीं है। बट यहाँ पे स्पेसिफिकली दिया है कि पेड फॉर द रिपेयर्स ऑफ अबव मशीनरी, और डेट्स भी देखो दो चार दिन के अंदर हो रहा है, यू सी दैट?
तो इसका मतलब वो परचेज के वक्त ही हुआ है, इसका मतलब मशीन में कुछ सेकेंड हैंड टाइप का होगा जिसमें कुछ मरम्मत की जरूरत लग रही होगी, एट द टाइम ऑफ बाइंग ही हुआ है, एट द टाइम ऑफ बाइंग ही हुआ है। इज दिस क्लियर? तो क्या करना है सच रिपेयर्स? विल यू शो इट एज रिपेयर्स अकाउंट सेपरेटली? नो, एडेड अप टू द कॉस्ट ऑफ मशीन। तो एंट्री क्या बनेगी? मशीन टू कैश, इंस्टेड ऑफ रिपेयर्स टू कैश योर एंट्री विल बिकम मशीन टू कैश। सर इसी में ऐड करके कर सकते हैं क्या 20,400? नहीं कर सकते। क्यों? हाँ, वो मशीन पे खाली जीएसटी। और मशीन कब खरीदी थी आपने? 14 अगस्त, बराबर है। और रिपेयर्स कब करवाया है? 80। अलग अलग हो रहा है तो अलग अलग रखने का। अच्छा, रिपेयर्स पे कोई जीएसटी दिया है अपने को अलग से? प्रैक्टिकली होता है, रिपेयर्स भी एक तरह की सर्विस है तो उस पर भी जीएसटी लगती है, ठीक है, लेकिन आपको वो थियोरी में नहीं है। तो आपको खाली रिपेयर्स दिया हुआ है, लेकिन विल यू पास रिपेयर्स टू कैश और विल यू पास मशीनरी टू कैश? Why machine to cash? Asset खरीदते वक्त ताबड़तोड़ हुआ है। अगर नॉर्मली ऐसा दे दिया होता पेड फॉर रिपेयर, बस पेड फॉर रिपेयर, तो फिर क्या एंट्री है? तो फिर रिपेयर्स टू कैश, रिपेयर्स एक्सपेंस बढ़ा, कैश एसेट घटा। इज दिस क्लियर? पेड फॉर ट्रांसपोर्टेशन, तो ट्रांसपोर्टेशन टू कैश, लेकिन पेड फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ अबव मशीनरी, तो मशीनरी टू कैश, तो मशीनरी टू कैश। खरीदते वक्त हो रहा है तो एड अप टू द कॉस्ट, नॉर्मल हो रहा है तो एक्सपेंस अकाउंट। इज दिस क्लियर? तो अबव मशीनरी, दैट इज द हिंट, ये खरीदते वक्त हो रहा है, भले ही डेट अलग है, दो चार दिन का फर्क है, एंट्री क्या बनेगी? मशीनरी अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट। मशीनरी अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट हाउ मच? 200 रुपीज। मशीनरी अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट 200, being repair paid on above machine, being repair paid on above machine. Is this clear? Repair charges paid on above machine. Above machine करके दिया है तो ही मशीन में एड करना है, ठीक है। सिंपली रिपेयर दिया है, सिंपली ट्रांसपोर्टेशन दिया है, तो फिर मशीन में एड करने की जरूरत नहीं, तो फिर वो नॉर्मल आपका कंटिन्यू रेगुलर रिपेयर का खर्चा है। ये समझा? पेड फॉर रिपेयर्स ऑफ अबव, ओके, उसको स्टार मार्क करके रखना, पेड फॉर रिपेयर्स ऑन अबव मशीन, प्लीज स्टार मार्क दैट एंट्री। नेक्स्ट वन, प्लेस्ड एन ऑर्डर विथ महावीर एंड सन्स फॉर सप्लाई ऑफ गुड्स 10,012% जीएसटी। ये सबको मालूम है, जो नो एंट्री हो सबको मालूम है, पक्का नो एंट्री है। प्लेसिंग एंड रिसीविंग एन ऑर्डर इज नॉट अ ट्रांजैक्शन। नो एंट्री का भी नोट लिखना है, 19th वन में नोट लिखना है सबको, लिखो 19th वन में नो एंट्री लिखो पहले तो, एंड प्लेसिंग एन ऑर्डर इज नॉट अ ट्रांजैक्शन, ओके, हेंस नो एंट्री, ठीक है। प्लेसिंग एन ऑर्डर इज नॉट अ ट्रांजैक्शन, हेंस नो एंट्री, हेंस नो एंट्री। इसकी एंट्री कब आएगी फिर? जब गुड्स खरीदो। प्लेस एन ऑर्डर मतलब गुड्स परचेस करोगे कि सेल करोगे? परचेस। आपने ऑर्डर प्लेस किया है ना, तो आप गुड्स बाय करोगे, तो जब भी आप बाय करोगे तब एंट्री करोगे, ठीक है। Purchased a horse for 8,000 and paid carriage charges 200. तो बताइए संघवी क्या होगा एंट्री? Yes, livestock account debit, carriage account भी debit करोगे अलग से? अलग से करना है carriage debit? क्यों नहीं करना है? What is livestock? Asset. And asset purchase करते वक्त कोई खर्चा होता है तो क्या करना? Add to the cost of asset. अभी किया, मशीन खरीदते वक्त जो हुआ तो मशीन में add. घोड़ा खरीदते वक्त हुआ, जो भी हुआ घोड़े में add कर दो। तो carriage account अलग से दिखाना है कि नहीं? नहीं दिखाना है, इसी में add हो जाएगा। Livestock account debit to what? Sorry? Cash account. Yeah, what are you saying?
बोलो समझाणो. सो लाइफ स्टॉक अकाउंट डेबिट टू कैश टोटल अमाउंट कितना होगा 8,200. एसेट परचेज करते वक्त जो खर्चा हो रहा है एड अप टू द कॉस्ट ऑफ एसेट बीइंग लाइफ स्टॉक परचेज बीइंग लाइफ स्टॉक परचेज. ओके दिस इज ऑन 21st. ठीक है 21st August. नेक्स्ट वन withdrawn from bank for personal use. ध्यान से Ashna tell me withdrawn from bank for personal use. Drawings account debit to bank. Very good. Drawings account debit to bank. ये test में पूछा था बता रहा हूँ पूछा था याद आ रहा है. withdrawn cash from bank for personal use. So drawings to cash के drawings to bank. Drawings to bank. Bank में से निकाल के लेके जा रहे. So drawings account debit. Owner is the receiver. Drawings बढ़ा तो debit to bank balance घटा. Business का bank घटा. So drawings to bank how much? 4,000 rupees. Drawings to bank that is 4,000. Being cash withdrawn from bank for personal use. ओके कैश विड्रॉन फ्रॉम बैंक फॉर पर्सनल यूज. यही अगर पर्सनल यूज के जगह पे ऑफिस यूज होता तो कैश टू बैंक. ऑफिस यूज होता तो इट वुड हैव बिकम कैश टू बैंक. बराबर कैश टू बैंक हो जाता कि ऑफिस यूज मतलब कैश लेके आया. ऑफिस यूज जैसा कोई अकाउंट नहीं होता. ओके विहान amount due from Pare 750 proved to be irrecoverable and has to be written off as bank debt. Vihan, Paresh भैया से 750 आने वाले थे अभी नहीं आएंगे bad debt हो गए. क्या होगी entry bad debt की? Very good. Bad debt account to की bad debt to cash. Paresh. Okay. Is it a cash expense? इज अ नॉन कैश एक्सपेंस. बैड डेट एक्सपेंस बढ़ा तो डेबिट और डेटर बढ़ा कि घटा? डेटर घटा. कैश जा रहा है किधर? आपका डेटर आपको पैसा नहीं देता तो आप बोलते हो ये ले मेरा बैड डेट ये ले मेरा बैड डेट. यू डोंट पे इट एनीमोर राइट. द कैश इज नॉट गोइंग अप. वेरी गुड. इट विल बी बैड डेट अकाउंट डेबिट. बैड डेट अकाउंट डेबिट टू व्हाट? परेश अकाउंट. एब्सोल्युटली राइट. बैड डेट अकाउंट डेबिट टू परेश अकाउंट हाउ मच? 750 rupees. Bad debt account debit to Paresh account 750 being bad debt from Paresh recorded. Bad debt from Paresh recorded. Bad debt from Paresh recorded. ठीक है. Move ahead. Execution of order placed on 19th August and amount paid in cash. Yeah. Yes. That's it. GST भी है. तो GST calculate कर लो. पहले तो GST calculate. सबको समझाइए क्या है execution of order placed on 19th. Hello. 19th को क्या हुआ था? हमने order place किया था, right? कितने का ऑर्डर प्लेस किया था हमने? 10,000 का. उस पे जीएसटी भी था. तो 10,000 पे प्लस सीजीएसटी कितना? 6%. 12% था टोटल एंड एसजीएसटी भी 6%. तो आई थिंक दिस इज 600 एंड 11,200. बराबर है. टेल मी द एंट्री नाउ. परचेज अभी हम लोग बाय कर, तभी ऑर्डर प्लेस किया था तभी नो एंट्री. अभी बाय कर. Purchase account debit, yes. Input CGST account debit, yes. Input SGST account debit to cash. Are we buying on credit or for cash? Cash. All of you got this? We are buying for cash. Clear cut पता चल रहा है. For cash दे दिया अपने को. बराबर पार्टी का नाम नहीं है. कितना लिखोगे purchase में आप? 10,000 लिखोगे. एकदम करेक्ट है. इनपुट में 600, इनपुट में 600 और कैश में 11,200. बीइंग
being goods purchased for cash at 12% GST. Being goods purchased for cash at 12% GST. 12% GST. This is on 27th. This is on 27th. 28th. Paid for sales literature by a debit card. Paid for sales literature by a debit card. Sales literature su kam tha. What is the? Very good. Sales literature is for the purpose of what is sales literature? Sales catalogs. Catalogs bana do na. Apna sab description dete ho. Price list dete. Sorry, advertisement. Advertisement. For the purpose of advertisement. Absolutely right. Okay. The sales literature matlab aapke brochures, pamphlets, catalogs. Aap bolte ho na. Pamphlets vagera dekhte ho. Wo usko sales literature bolte. अकाउंट हेड कौन सा यूज करना है फॉर दैट एडवर्टाइजमेंट व्हाट इज एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस एक्सपेंस बढ़ा तो डेबिट एंड कैश घटा कैश से पे किया है तो एंट्री क्या बनेगी एडवर्टाइजमेंट अकाउंट डेबिट टू वाई बैंक डेबिट कार्ड से किया कैश होता तो कैश डेबिट कार्ड है तो बैंक एब्सोल्युटली राइट कितना है ये 1000 सेल्स लिटरेचर का मतलब होता है brochures, catalogs, so being advertisement expense paid, being advertisement expense paid, is this clear? Advertisement expense paid, paid for conveyance expense him, paid for conveyance expenses 1000, conveyance ke liye kaun sa account use karne ka? Conveyance. ट्रैवलिंग है तो ट्रैवलिंग कन्वेंस है तो कन्वेंस कन्वेंस चार्जेस आल्सो सेपरेट अकाउंट 150 आइटम की लिस्ट में आया था याद है आपको ट्रैवलिंग भी था और कन्वेंस भी था ऑल दोस वेर लिस्ट्स ऑफ अकाउंट दोस अकाउंट्स यू कैन यूज यस कन्वेंस टू कैश लिख दो सब लोग 31st कन्वेंस अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट कन्वेंस अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट ऑल ऑफ यू राइट दैट कन्वेंस अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट Conveyance account debit to cash account. Likha. Conveyance account debit to cash account. Done. Now, next one. I want you all to try some number. सम नंबर 31 खुद से ट्राई करना है आपको सम नंबर 31 घर वाले यहाँ वाले सबको सम नंबर 31 सम नंबर 31 ओके अभी आप लोग नरेशन स्किप कर सकते हो नरेशन आती है सबको एनी प्रॉब्लम इन नरेशन छापवानू छे खाली क्वेश्चन बराबर छे स्किप द नरेशंस यू कैन स्किप द नरेशंस ओनली द एंट्रीज सम नंबर 31 कम ऑन ट्राई इट ऑन योर ओन 31 संचेती सम नंबर 31 खुद से ट्राई करो सब लोग खुद से ट्राई करो और छापना नहीं है कत्ते ही बिल्कुल रूल अप्लाई करो ध्यान से करो कुछ नहीं समझ में आए तो मुझसे पूछो ओके पहले अपना दिमाग लगाओ फिर मुझसे पूछो ठीक है डायरेक्टली सर से हेल्प नहीं लेने का या फ्रेंड से हेल्प नहीं लेने का पहले यूज योर ब्रेन ट्राई करो नहीं आ रहा है तो मेरे से पूछो Keep the videos on. Last warning. Here Gandhi, Meloni, want to go out. Ashwin, Romel, Josh, Nishi, Nidhi. Now, try some number. 31 on your own, Sancheti. The journal of Mr. Sancheti. On try.
No narration. Skip the narration. Only entries, no narrations.
आ रहा है एंट्रीज? डोंट कॉपी, आस्क मी इफ यू डोंट गेट इट. आवड़े छे जोई जोई ने नहीं कर, समझी ने कर, अंडरस्टैंड एंड डू इट. थैंक यू. अभी ट्राई नहीं करवानी, जो चेक करो, रीचेक करो. મશીનરી પણ બે દિવસ રહીને થયું છે ને, એડ કરી નાખો. ખાલી રિપેર્સ આપેલું હોય તો અલગ, રિપેર્સ ઓન મશીન, રિપેર્સ ઓન અબાવ મશીન, એક બે દિવસમાં થયું છે તો એડ. વિધિન વન ઓર ટુ ડેઝ ઇટ ઇઝ હેપનિંગ ધેન યુ એડ. અરે ઘરવાળો કોઈ એન્ટ્રીઝ? સર પણ અગર ખાલી એમાં કોઈ તો રિપેર ઓન મશીન દરી, પણ એટલે સ્પેસિફિક થોડી છે કે જે ઉપર બાય એક જ મશીન છે ને ઉપર, એટલા માટે ના. પણ એટલે ઓલા બિઝનેસ માં તો ના ના, એડવર્ટાઇઝમેન્ટ શું કે છે? સેમ સેમ, સેલ્સ વાઉચર, સેલ્સ બ્રોશર, સેમ. શું કે છે ભાઈ? ઓનલાઈન બિઝનેસ માં તો બીજા હોઈ શકે છે. હા પણ અહીંયા આપણો ટ્રાન્ઝેક્શન માં ઉપર સમય એક જ દેખાય છે ને, સ્ટાર્ટ થયું છે ને પછી ઈજ એક જ મશીન પકડીને ચાલવાનું. ખાલી રિપેર્સ આપેલું હોય ને, પેડ ફોર રિપેર્સ, તો પછી રિપેર્સ ટુ પેડ. પેડ ફોર મતલબ એ પછી ફર્નિચર નું હોય શકે, ઇક્વિપમેન્ટ નું હોય શકે, કાંઈ પણ. મશીનરી નું આપેલું છે ને સ્પેસિફિક, તો ઈજ મશીન છે ઉપર વાળા મશીન, તો એડ ટુ ધ કોસ્ટ ઓફ મશીન. એક બે દિવસમાં થયેલું છે ને, સેમ જ છે. હમણાં જે કહ્યું તું અબોમ મશીન છે કે મશીન છે, add to machine if it is happening within 1 or 2 days. Okay, મારે ત્યાં નેટ લો છે તો હું વિડિયો બંધ રાખું. યા યા યા, આઈ ગોટ ઈટ. ઠીક છે. In the 11th one, remitted cash to Mahesh and discount received. How much you'll write in Mahesh? 50. Cash kitna diya? 14. Any NEFT iske liye bank. Discount received 200. Barabar hai. Thank you.
સર ઘણી જગ્યા પર એવું હોય કે અગર આપણે ઓલું ડેબિટ કાર્ડ ક્રેડિટ કાર્ડ યુઝ કરે તો ડિસ્કાઉન્ટ મળે, તો એમાં આવી રીતના ડિસ્કાઉન્ટ રિસીવ્ડ લખવાનું કે ડાયરેક્ટ બેંકમાંથી ડિડક્ટ કરવા? નહીં, એ આપણું એ જ થઈ ગયું, ડાયરેક્ટલી ટ્રેડ ડિસ્કાઉન્ટ થઈ ગયું. ડિસ્કાઉન્ટ બાય ડેબિટ કાર્ડ ક્રેડિટ કાર્ડ જે કહીએ ને આપણે, પ્રાઇસ ઓછા થઈ ગયા આપણા, ધેટ ઇઝ ડાયરેક્ટલી ટ્રેડ ડિસ્કાઉન્ટ. ડાયરેક્ટલી લખી નાખવાની બેંક. અર્લી પેમેન્ટ પર જે મળે છે ને, ઇમિડિયેટ પેમેન્ટ, અર્લી પેમેન્ટ, લેસર અમાઉન્ટ વેન યુ પે, ધેટ ઇઝ કેશ ડિસ્કાઉન્ટ. અચ્છા, હાફ છે. સેલ્સ લિટરેચર, સેલ્સ બ્રોશર, સેલ્સ વાઉચર. સેલ્સ વાઉચર મતલબ આપણે દેખા હોગા વો શોપર સ્ટોપ વગેરે કા વાઉચર્સ, ગિફ્ટ વાઉચર્સ આપકો મિલતા હૈ ના, વિચ યુ કેન એક્સચેન્જ ફોર ડ્રેસ ઓર વોટ એવર યુ વોન્ટ ટુ બાય, રાઈટ? સેલ્સ વાઉચર, ડિસ્કાઉન્ટ વાઉચર એન્ડ ઓલ, દેટ ઇઝ ફોર એડવર્ટાઈઝિંગ. સો આપકો ફ્રી વાઉચર્સ, ફ્રી કૂપન્સ, જિસે આપકો ગુડ્સ મિલ સકતે હૈ ફ્રી મેં, દેટ ઇઝ એડવર્ટાઈઝમેન્ટ. એડવર્ટાઈઝમેન્ટ ટુ કેશ કે બેંક, બેંક. चेक कर लो, हो गया चेक घर वाले? चेक द आंसर्स, गॉट ऑल करेक्ट? ओके, हाउ मेनी मिस्टेक्स? वन. समझा मिस्टेक क्या था? पार्टली कैश पार्टली, वो तो मेरा भी हुआ था. यहां पे दो पक्का, दो अभी समझा, बाकी आया खुद से पक्का आया? अच्छा, कर कर समझा नहीं मिस्टेक? एक मिस्टेक क्लियर, दो मिस्टेक, कौन सा है तुम्हारा, कौन सा वो? अच्छा, सेल्स ब्रोशर इज एडवर्टाइजमेंट.
सेल्स रिलेटेड कुछ भी है, ब्रोशर, कैटलॉग, पैम्फलेट सब एडवर्टाइज। इंश्योरेंस के लिए इंश्योरेंस, घर वाले हु गॉट फुल, ऑल करेक्ट, रेज योर हैंड्स, रेज योर हैंड्स, रेज योर हैंड्स, ओके, ऑलमोस्ट हाफ द पीपल गॉट इट, रिमेनिंग यू गॉट द मिस्टेक्स, क्या हो रहा है मिस्टेक्स समझा? Any doubts you want to ask? कोई mistake नहीं समझा है किसी को तो? All clear? चलो last sum for the day, sum number, ना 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 homework नहीं, इधर करने का है sum number, do some numbers 27 on your own, 27 27th sum, please khud se karo 27th sum, come on do it on your own, कॉमन स्केल एग्जाम में पोता पोतानी ले आवानी हा, अरे छे पोतानी स्केल पेंसिल पेन राखवानी साथ। चलो सम नंबर 27 आखरी पास था, आखरी सम खुद से करो, दिमाग लगाओ फटाफट, नो नरेशंस, डोंट वांट नरेशंस, ओनली एंट्रीज, ओनली एंट्रीज, क्विक 27 पांचो ओलू कर, पहला 27 चालू कर, मंत्री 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 भैया, इन द जर्नल ऑफ मंत्री, व्हाइट वाड़ो मंत्री, कम ऑन डू इट, डू इट, એમાં છે ને થોડું ટ્રિકી વાળું છે ને, એ 16th છે અને 21st છે, 16th અને 21st થોડુંક ટ્રિકી છે, દિમાગ લગાવવાનું, 16th એન્ડ 21st, યુઝ યોર બ્રેઇન્સ, કમ ઓન, એન્ડ 30 વાલા તો ભી કિયા થા દો લેક્ચર પહેલે, 16th એન્ડ 21st મેં થોડા દિમાગ લગાને કા, અમાઉન્ટ મેં, એન્ટ્રી તો નોર્મલ હૈ, અમાઉન્ટ ધ્યાન સે રખના, બરોબર, સર તમે 27 કીધું ને? યસ, મંત્રી 27th સમ, મંત્રી
फर्स्ट क्लास सॉरी क्या बोल रहे पहला बार डिस्काउंट पहले फिर जश हाँ बोल भाई जश क्या हाँ सर अगर मतलब फर्स्ट वाला मैं ट्रेड डिस्काउंट 5% कर लेंगे तो पहला अपने डिस्काउंट कैलकुलेट किया अपने पीजीएसटी ने एसजीएसटी ने कैलकुलेट करवा में तो कयो सम करे छे सॉरी सर रॉन्ग थे पर आखिर 27th सम करवानो छे भाई इन द जर्नल ऑफ मंत्री सॉरी 16th में नहीं 9500 ही है पार्ट सेटलमेंट यस ત્યાંથી ત્યાં નથી આવવાનું વાયરસ એ પણ કોઈ ચીક ખાય બધાની ફાટી જાય क्रेडिट सेल्स क्यों विच वन क्रेडिट सेल्स टू कल्पना कल्पना एंड सेल्स कल्पना डेटर बड़ा तो डेबिट सेल्स इनकम बड़ी तो क्रेडिट सॉरी આરામથી 16 સમમાં 9500 આવશે 16 સમમાં ના 9500 જ
ઓકે આપણે અડધા જ હા એ જ તો સમજવાની વાત છે એ જ મેં કીધું ને થોડુંક ટ્રિકી છે દિમાગ લગાવવાનું છે 16 અને 21 માં અમાઉન્ટ નું ધ્યાન રાખવાનું થઈ ગયું ચેક કરો
सर कुछ डिस्ट्रीब्यूट करिए त्यारे के व्हेन वी रिसीव आवर फ्री सैंपल्स मन वाइट किया रिसीव्ड एज फ्री सैंपल इज नो एंट्री डिस्ट्रीब्यूटेड टू एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस रिसीव फ्री ऑफ कॉस्ट दैट इज नो एंट्री इते हमें जमे जारे वेचसो त्यारे रिकॉर्ड થઈ જશે ફ્રી માં આવ્યું તો ત્યારે નો એન્ટ્રી બીકોઝ વી જનરલી કન્ઝ્યુમ ઇટ યુઝ ઇટ આગળ કે વેચવાના નથી ને ઇટ ઇઝ નાઈધર અવર એક્સપેન્સ નોર અવર ઇન્કમ Check the answers. Check the answers. Check the answers, all of you. Who got all correct? Is that sir? Sincerely, all correct. Tane. Pakka. Gangar. Patel ne shoo mistake. Arey Prepare and rent came like next month nu che. To shoo use karvano. યાદ છે બધા બધું એક્સપેન્સ નો ટાઈમ ના આવે ત્યાં સુધી યુઝ નહીં કરવાનું રાઈટ એન્ડ સબસે ઇમ્પોર્ટન્ટ વાલા થા 16 ઓર 21st ઉસમે જાનને વાલી ચીજ ક્યા થી 16 ઓર 21st એક મિનિટ દેખ લો હા પેડ કેશ ટુ અમિત 16 વાલા દેખો પેડ કેશ ટુ અમિત એન્ડ કંપની 9500 હુ અલાઉડ એઝ અ ડિસ્કાઉન્ટ ઓફ 100 અબ વૈસે તો અમિત કો કિતના દેના થા આપને કો लेकिन हम अभी कितना दे रहे हैं खाली 9500 इज इट इन फुल सेटलमेंट और पार्ट सेटलमेंट जरूरी थोड़ी हर बार आप पूरा ही पैसा दे दो साथ में 10-15 दिन में आधा आधा भी दे सकते हो आधा आधा भी दे सकते हो तो 16th वाले में यू आर नॉट सेटलिंग फुल्ली यू आर गिविंग ओनली पार्ट मनी ओके एंड दैट टू 9500 माइनस 100 9400 नहीं है इट इज 9500 दिया है दिख रहा है आपको तो कैश पेड कैश रिसीव्ड इज बिफोर डिस्काउंट और आफ्टर डिस्काउंट कैश पेड कैश रिसीव डिस्काउंट काटने के बाद आप कैश पे करोगे तो इधर कैश पेड कितना है 9500 उसमें से 100 रुपया माइनस नहीं करना ओके वो ऑलरेडी हो चुका है 9600 9500 100 इज क्लियर सो फुल सेटलमेंट नहीं था दिस वॉज पार्ट सेटलमेंट वैसे ही इसका पढ़ो कल्पना का 21st रिसीव कैश फ्रॉम कल्पना वैसे कितना लेना था कल्पना से अपने को यहां पे 15,000 लेना था लेकिन कितना आया है कैश 5 नहीं आया है कैश कितना आया 4800 और 200 डिस्काउंट तो 4800 में से माइनस करना है कि ऑलरेडी माइनस करके आए कैसे मालूम पड़ा कैश रिसीव कैश पेड इज ऑलवेज After discount, काटने के बाद so cash discount to कल्पना अभी भी कल्पना से कितना लेना बाकी है 10 और अभी भी अमित को कितना देना बाकी है 10 वो अभी तक सेटल नहीं होने के बाकी बात समझ आई घर वाले हु गॉट फुल करेक्ट फुल ओनली टू पीपल क्या थी इतनी बड़ी मिस्टेक अच्छा बट स्टिल वेरी लेस क्या क्या मिस्टेक्स हुआ मिस्टेक समझा आपको घर वाले डिड यू गेट द मिस्टेक्स लास्ट वाला समझा प्रीपेड रेंट यूज करना था नॉट रेंट नेक्स्ट मंथ का था इसके लिए प्रीपेड रेंट टू बैंक ओके चेक से था दैट्स इट वी स्टॉप ऑल फॉर द डे नथिंग फॉर वर्क संडे को टेस्ट है लिटिल एंजल्स नहीं सॉरी कहां पे जाना है अपने को एसवीडीडी स्कूल SVDD school. Tata Baba, you take care. Bye. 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 Bye.